नदीम के हाथ में जो पुरानी रेल टिकट मिली थी, उस पर लिखा था, सफर अभी खत्म नहीं हुआ। उसने फैसला किया कि वो असल राज ढूंढेगा। दिन के वक्त वो स्टेशन गया, जहां सब कुछ वीरान था, मगर प्लेटफार्म के एक कोने में उसने मिट्टी के नीचे एक पुराना दरवाजा देखा। उसने मिट्टी साफ की तो दरवाजा खुल गया। नीचे अंधेरा था और पुरानी सीढ़ियां थीं। टॉर्च लेकर नदीम नीचे उतर गया। जमीन के अंदर एक पुराना कमरा था, जिसमें जंग लगे रिकॉर्ड, फाइलें और पुरानी यूनिफॉर्में पड़ी थीं। उसने एक फाइल उठाई जिसमें लिखा था 1947, ट्रेन दुर्घटना, दर्जनों मृत, मामला बंद। मगर असली सच ये था कि उस वक्त रेलवे अधिकारियों ने जानबूझकर ब्रेक्स को ठीक नहीं किया था और ट्रेन खाई में गिर गई थी। दर्जनों मुसाफिर मर गए और उनकी रूहों को कभी सुकून नहीं मिला। जब नदीम यह सब पढ़ रहा था, अचानक कमरा बंद हो गया और ठंडी हवा चलने लगी। साये उसके आसपास घूमने लगे। एक रूह की आवाज गूंजी, अब तुम्हें हमारा दर्द समझ आया, हमें इंसाफ दिलाओ। नदीम ने हिम्मत करके वह फाइल उठाई और बोला, मैं तुम्हारा सच सबके सामने लाऊंगा, मैं तुम्हें आजाद करूंगा। जब उसने यह कहा तो कमरा रोशनी से भर गया और रूहों के चेहरे हल्के मुस्कुराने लगे। एक रूह ने उसे टिकट वापस दिया और कहा, यह अब तुम्हारी अमानत नहीं रही, तुमने हमारा सफर मुकम्मल कर दिया। उस वक्त ट्रेन की सीटी आई, लेकिन इस दफा ट्रेन धुआं और अंधेरे की जगह रोशनी से भरी हुई थी। वो रूहें ट्रेन में बैठकर एक एक करके गायब हो गईं। स्टेशन बिल्कुल खा।